अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। तो आज देखते हैं मुर्गी ने अंडा दिया है कि नहीं। पहला अंडा कल दिया था उसने, ठीक है। उसकी वीडियो बनाना भूल गया था तो इस वजह से आज बना रहा हूँ। दूसरा अंडा देखते जाकर कि उसने अंडा दिया है कि नहीं। तो चलते हैं फिर। जी दोस्तों, मुर्गी ने अंडा दे दिया। तो अभी तो बाहर धूप पड़ी है, ठीक है। अभी यहाँ पे रहने देते हैं, जब जाने लगेंगे यहाँ से उठा लेंगे अंडा।